guys, good morning. Welcome to my channel and welcome back to my new video of कुंजल क्रिया। सो आप अगर ये सुबह में मर्ज कर रहे हो तो आप भी मेरे साथ कर सकते हैं कुंजल क्रिया। कुंजल क्रिया हम लोग सुबह खाली पेट में करते हैं और फ्रेश होने के बाद आपको करना है कुंजल क्रिया। ये कुंजल क्रिया के बारे में डिटेल्स वीडियो बहुत सारा मेरे चैनल में है, आप लोग जाके वो वीडियोस चेक कर सकते हैं। आपको अगर एक हेल्दी लाइफ जीना है तो कुंजल क्रिया अभी की अभी स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि कुंजल क्रिया हम लोग के लिए बहुत ही फायदेमंद है, एक वरदान बोल सकते हैं। कि आजकल गैस, एसिडिटी, कंस्टिपेशन का प्रॉब्लम बहुत बढ़ चुका है, तो अगर कॉफ या म्यूकस बहुत ज्यादा बन रहे हैं तो कुंजल क्रिया बनाना चाहिए, क्योंकि कुंजल क्रिया करके हम लोग रख सकते हैं हम लोग की ह्यूमन सिस्टम को स्ट्रांग। अगर हम लोग की इम्यूनिटी अच्छी होती है तो बहुत सारे रोग से हम लोग पा सकते हैं मुक्ति। तो कुंजल क्रिया को अपनाइए और ये सब प्रॉब्लम को कीजिए टाटा बाय बाय। किन किन लोगों को कुंजल क्रिया नहीं करना है? आपको अगर पीरियड्स हुआ है, आप अगर प्रेग्नेंट हो, आपको अगर स्टमक रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम है, हर्निया की प्रॉब्लम है या स्टमक अल्सर है, आपको अगर कोई सर्जरी हुआ है तो उस कुंजल क्रिया नहीं करना है। बाकी लोग कुंजल क्रिया कर सकते हैं। तो कुंजल क्रिया के लिए पहले हम लोगों को चाहिए होगा 2 लीटर गुनगुना पानी और उसमें 1 चम्मच नमक मिला हुआ चाहिए। आपको अगर कुछ नमक का एलर्जी है तो आप विदाउट सॉल्ट भी कर सकते हैं। आपको अगर हाई बीपी का प्रॉब्लम है तो उसमें कुंजल क्रिया आप कीजिए विदाउट सॉल्ट और हफ्ते में एक बार या 15 डेज में एक बार कीजिए। आपका अगर बहुत ज्यादा गैस या कंस्टिपेशन का प्रॉब्लम होते हैं तो हफ्ते में एक बार कर सकते हैं, लेकिन विदाउट सॉल्ट। और आप चाहे तो 15 डेज में एक बार आपके लिए बेहतर होगा। कुंजल क्रिया करने से पहले आपका हाथ अच्छे से वॉश कर लेना है, क्योंकि कुंजल क्रिया के टाइम हम लोग इंडेक्स और मिडिल फिंगर यूज करते हैं और नाखून हमेशा काट होना चाहिए। नाखून रहने से आपका ब्लीडिंग हो सकते हैं। राशन में बैठ के 2 लीटर पानी पीना। कुंजल के पूरे खड़े होके या पूरे बैठ के नहीं करना है, ऐसे थोड़ा सा बेंड होके करना है। कुंजल क्रिया करने के बाद हाथ अच्छे से वॉश कर लेना है, साथ में फेस और माउथ भी। और आपको कर लेना है ब्रश, क्योंकि जो टॉक्सिन निकलते हैं वो दांतों के लिए अच्छे नहीं है। सो आपको ब्रश करना है और आफ्टर कुंजल क्रिया आपको लेटना है शवासन में 20 या 30 मिनट्स के लिए। देन आपको करना है ब्रेकफास्ट। उसमें हल्का सा चीज लीजिए, जैसे कि खिचड़ी, डालिया, और उसके साथ थोड़ा सा घी आप ले सकते हैं। और ध्यान पे रखिए, जिस दिन आप कुंजल क्रिया कर रहे हैं उस दिन स्पाइसी फूड या जंक फूड मत लीजिए। सो ये था आज की वीडियो पसंद आने से लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा। और आपने अगर मेरे पिछले वीडियोस नहीं देखे, कोई डिटेल्स वीडियो बना हुआ है, आप लोग जाके देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट हेल्पफुल वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, लव यू ऑल।